से आप सब लोग उम्मीद करता अच्छे होंगे। कुछ लोग ये सवाल पूछते हैं कि कूलर कूलर हानिकारक होता है या एसी हानिकारक होता है। इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं। अगर बात करें तो अगर एसी को आप सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके लिए हानिकारक नहीं है, आपको फ़ायदेमंद होगा। यहाँ पर आपको सही तापमान सेट करना होता है। ये सही तापमान आपका ऑटो मोड हो सकता है, यहाँ 22 से 24 डिग्री तापमान हो सकता है। अगर आप एसी को सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे आपके लिए बेहतर रहेगा। वहीं आप कूलर अगर आप चला रहे हैं तो आपको कूलर को भी सही तरीके से इस्तेमाल करने का तरीका आना चाहिए। आप बरसात में अगर कूलर को चला रहे हैं तो सबसे पहले आप बरसात में पानी को निकाल देंगे, आपके लिए बेहतर रहेगा। कूलर को आप सूखा चलाएंगे आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि एटमॉस्फेयर में पहले से ही नमी रहती है। अगर आप चलाएंगे तो आपके लिए नुकसानदायक होगा। तो इस तरीके से आप एसी भी आपके लिए फ़ायदेमंद है और कूलर भी फ़ायदेमंद है।